Hi guys, welcome back to my channel. I am Medha and this video is about the train restaurant जहाँ पे हमने celebrate किया था निस्तुल का birthday. So as you can see, the menu is also in the shape of the train and बहुत ही amazing theme था इस restaurant का. As you can see, पूरा इन्होंने एक ट्रेन रेलवे स्टेशन का सेटअप कर रखा है. ग्रास है, रेलवे ट्रैक है, छोटे छोटे स्टेशन इन्होंने बना रखे हैं. हर टेबल पे एक स्टेशन बना रखा है जिसका एक नाम दे रखा है इन लोगों ने. एंड देन यू कैन सी ओवर देयर दैट इज़ द किचन. वहाँ पे जैसे जो शेफ्स होते हैं वो जब फूड प्रिपेयर कर लेते हैं तो वो उसको ट्रेन के इंजन पे रख देते हैं एंड देन द ट्रेन कम्स टू अस विद आवर फूड. सो बहुत ही देर सोचने के बाद हमने ऑर्डर करा तंदूरी प्लेटर. तो जैसे ये आई निस्तुल वाज सो एक्साइटेड. इस प्लेट को हम निकाल लेते हैं अब अपनी टेबल पे एंड देन ट्रेन एज इट इज़ वापस रिवर्स चली जाती है टू द किचन. सो अब आप यहाँ देख सकते हैं दोबारा से हमारा ऑर्डर आ रहा है एंड इस बार हमने ऑर्डर करे थे चीज़ी फ्राइज़. सो डिनर ओवर होने के बाद निस्तुल ने केक कट किया एंड दैट वाज आवर स्वीट लिटिल सेलिब्रेशन फॉर निस्तुल. Happy birthday to Nistul. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Many birthdays to you. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करना और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना. टिल देन टेक केयर, सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय बाय.